हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। तो कैसे हैं आप लोग सारे? होपफुली सारे अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। तो आज हमने मंगाया सारा स्ट्रीट फूड। ये आज का मुकबैंग सारा स्ट्रीट फूड पर रहेगा, जो कि हमने पहले कुछ कवर किया है, लेकिन इतना कुछ खास वीडियो बनाई नहीं है। तो मैं आपको बता देता हूँ, आज मैंने मंगवाया है सारा सामान। मैंने मंगवाया ओम स्वीट से। सब कुछ ये वेज में है। ओम स्वीट से मंगवाया। और एक मैंने नान छोले मंगवाए हैं, आलू आलू प्याज के नान छोले और शाही पनीर और रायता के साथ हुआ है, वो मैंने मंगवाया। यहाँ पे राजू चूर नान है, बहुत फेमस है। नान में सबसे फेमस द्वारका में वही है, तो मैंने उससे मंगवाया। तो फटाफट से शुरू करते हैं, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है। तो तो छोले भटूरे से स्टार्ट करते हैं। देख रहे हो बाइट छोले भटूरे की? बढ़िया है यार, ओम स्वीट्स का तो खाना वैसे ही बढ़िया है। मेरा ढोकला खाने का भी मन था आज। ये देखो गाइस, ढोकला। जूसी है बड़ा। इसके अंदर से वो एक थोड़ा रसीलापन होता है ना। गैस, ये मैंने मंगाया है कुलचे छोले। इसके छोले अलग है। भटूरे छोले के आपको पता है डार्क छोला होता है, ये डार्क रंग का होता है। छोला तो सेम होता है, ये वाइट में है। दोनों का टेस्ट डिफरेंट है।
दोनों बहुत ज़्यादा यम है। बहुत टाइम बाद मैं आज कुलचे छोले खा रहा हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा मस्त लग रहे हैं, बहुत ही बेहतरीन। हम आज भगवान जी को थैंक यू करना भूल गए, तो अभी कर देते हैं, सॉरी। और ये मैं कोई खाने के लिए नहीं या वीडियो के लिए नहीं कर रहा, ये मेरी स्टार्टिंग से मेरे पेरेंट्स ने, मेरे फादर ने मुझे आदत सिखाई है, इसलिए मैं करता हूँ। कभी कभार नहीं भी, कई बार बंदा भूल जाता है, बट मैं कोशिश करता हूँ कि भगवान को थैंक यू बोलने के लिए कि उन्होंने हमें इतना कुछ दिया है, दैट्स वाई। गाइस ये नान छोले हैं, आलू प्याज वाले नान, और सॉरी छोले नहीं है, दाल मखनी है इसके साथ। दाल मखनी है, शाही पनीर और रायता है साथ में। थोड़ा सा ठंडा हो गया, कितना भी यार कोशिश कर लो, खाना वहाँ से आता है रेस्टोरेंट से तो गर्म ही आता है, तो रास्ते में ठंडा हो जाता है, फिर उसके बाद उसको गर्म करो ना, वो मज़ा नहीं आता। रायता, ये रायता देखा आपने, इसका टेक्सचर कितना थिक है, बहुत बढ़िया है, मज़ा आ गया। गाइस इसका शाही पनीर है, बहुत ही टेस्टी बना हुआ गाइस। पनीर, गाइस ये हमने मंगवाया भल्ला पापड़ी चाट।
गैस ये देखो, भल्ला पापड़ी चाट मस्त बनी हुई है। बहुत टाइम, ये भी बहुत टाइम बाद खा रहा हूँ। इतनी सॉफ्ट है, भल्ला इसका मुंह में घुल रहा है। पापड़ी गाइस, मेरा बस चले ना तो मैं आपको कैमरे से यहीं से टेस्ट करवा दूँ, क्योंकि आप लोग ही तो हमारी फैमिली हो, यूट्यूब फैमिली। सेकंड फैमिली तो आप लोग ही हो, बट कोई नहीं, करवा नहीं सकता, तो इसको मैं एंजॉय करता हूँ। आप लोग मेरे को देखते हुए एंजॉय करो। और अपना ऑर्डर करके बढ़िया मंगा के खाओ, एंजॉय करो। ये गाइस कोई मुंबई सैंडविच है, आमची मुंबई सैंडविच, तो मैंने ये मंगवाया। इसके साथ उन लोगों ने ये दिया है, इसके साथ खाते हैं। ये स्टफिंग देख सकते हो आप, चटनी लगाई हुई है, पनीर है, पनीर ही है, प्याज है, थोड़ा आलू है, तो मस्त है, बहुत ही बेहतरीन। थोड़ी सी मीठी चटनी लगाई। नान छोले तो मेरे फेवरेट है, नान छोले, भटूरे छोले, आई गेस सबके फेवरेट होंगे। किस किस को और पसंद है, किस किस के फेवरेट है नान छोले या भटूरे छोले, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना प्लीज़। इसको छोले के साथ खा के देखते हैं। हम्म हम्म गाइस, हमने समोसा भी मंगवाया। इसको मीठी चटनी में डिप करते हैं। हम्म
छोले समोसा। और इसको ना घी में सेका हुआ है, बहुत बढ़िया फ्लेवर आ रहा है घी का। गैस एक बात और, आप लोग ना वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे चैनल को। तो मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी नई नई वीडियोस मिलती रहेंगी और हम आपको इसी तरह एंटरटेन करते रहेंगे। और आप लोग बता भी सकते हैं आपको नेक्स्ट मुकबैंग हमारा किस चीज़ पे चाहिए। तो जिस चीज़ के कमेंट्स में सबसे ज़्यादा कमेंट होंगे जिस आइटम के, उस चीज़ पे हम मुकबैंग शूट कर देंगे। चीज़ है, ये चिली पनीर है, बहुत स्पाइसी है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको करते हैं यहाँ पर। गाइस ये फ्राइड राइस है, फ्राइड राइस के साथ मैंने चिली पनीर डाला है।
ग्रेवी। ये इन्होंने कुछ सैलेड दिया जिसमें चुकंदर वगैरह है। स्पाइसी बहुत है गाइस। ये इनकी नूडल्स है। तो गाइस अभी क्या हुआ था ना, बीच में ही ये टेक्निकल इशू आ गया था कुछ। ये जो रिंग लाइट है जिससे हम शूट करते हैं, मतलब उस लाइट को जला के शूट करते हैं, वो लाइट अपने आप ही बंद हो गई थी, तो इसलिए वो चेक करने लग गए थे। अब टच वुड स्टार्ट हो गई है। तो मैं कह रहा था ये चाइनीज़ प्लेटर बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। चिली पनीर डालते हैं ग्रेवी के साथ। चिली पनीर ग्रेवी के साथ फ्राइड राइस बेस्ट कॉम्बिनेशन। वाह भाई वाह, स्वाद बढ़िया। खाना ठंडा हो चुका है बट टेस्ट गाइस। स्प्रिंग रोल है, ये प्लेटर में साथ ही है। इस प्लेटर में था फ्राइड राइस था, नूडल्स थे, सैलेड है, स्प्रिंग रोल है, चिली पनीर और मंचूरियन ग्रेवी।
बहुत स्पाइसी, चटनी बहुत स्पाइसी है। तो गैस आज के लिए इतना ही। जैसे कि मैंने पहले बताया, फूड वेस्ट बिल्कुल भी नहीं होता है, इसको कोई ना कोई कंज्यूम कर लेता है, खा लेता है, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता, उसकी टेंशन आप बिल्कुल मत लेना। तो मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, एंड चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। टाटा।